हे गाइज, सबसे पहले आप सभी को हैपी होली, इस होली सिजन पर हेलो एप पर खुश्यों के रंग जमाएं, और दो करोर रुपे तक ये प्राइज जीतिये हेलो के नए होली कैश धमाका के साथ, हेलो एप लाया है होली कैश धमाका, जिस पे आपको कुछ नहीं करना, बस गेम खिलना है, और उसके जरीए आप मज़ेदार कैश प्राइज भी जीत सकते हैं, तो जल्दी से डाउनलोड करो हेलो एप, और इस कांटेस्ट के मैकसिमम बेनिफिट्स लो, तीन से नौ मार्श के बीच, अरे आग लगे, ये भी कोई जिन्दगी है, सुबह से चिल्लम चिल्ली पुकार सुनके मैं तो तंग आ गई हूँ, अरे वो भी क्या दिन थे, जब मैं गाउं में राहा करती थी, पहले बड़ी सुखी थी मैं, पहले मेरी जिन्दगी क्या थी, और अब क्या हो गई है, शहर में तो लोग भेड़ बकरी की तरह जीते हैं, जीने का असली मसा तो गाउं में है, क्यूं, क्या हुआ मा जी, आज गाउं की बहुत याद आ रही है आपको, अरे हाँ बहु, शहर का जीना भी कोई जीना है, लोगों की आदी जिन्दगी तो सड़कों के ट्राफिक में निकल जाती है, और यहां रखा ही क्या है, एक बात कहूँ, दिल्ली शहर अब पहले जैसा नहीं रहा, क्या मा, जब देखो गाउं के गुणगान गाती रहती हो, ठीक है, इस बान अब बच्चों के कॉलेज की छुटियों में हम सब गाउं चलेंगे, ठीक है, हाँ, यह ठीक है, पर कुछ दिन की बाद सारा परिवार अपने गाउं चला जाता है, अरे वाह, कितनी ताजी और साफ हवा है, कितनी शान्ती है यहां, चल बहू, अब बड़ियासा खाना बना दे, मजे से आंगन में बैठ के खाएंगे, सुशिला गाउं का माहूल देख, बड़ी खुश होती है, दो दिन के बाद गाउं की कुछ औरते, सुशिला के घर आती है, बड़े दिनों के बाद गाउं आई है सुशिला, हमें तो लगा कि तु सहर जा के गाउं को भूल गई, और बतिया, तेरी बहू कैसी है, जरा मिलवा तो उससे, अरे मेरी बहू तो लाखों में एक है, बड़ी किस्मत वाली हूँ मैं, जो मुझे जान की जैसी बहू मिली है, हमेशा मेरी सेवा में लगी रहती है, और आज तक कभी पलट कर जवाब नहीं दिया उसने, सुशिला की बाते सुनकर सभी औरते हसने लगती है, अरे कुछ अभी बोले जा रही है, तब यद तो ठीक है, तेरी बहू चांद से आई है क्या, क्यूं बैनो, दुनिया की कोई भी बहू अच्छी होती है क्या, सब औरते मम्ता की हां में हां मिलाती है, अरे मैं तो कहती हूँ, दुनिया की हर बहू सास का खून चूसने वाली डायन होती है, डायन, यह तो एक बिल में हजार साब के साथ रह सकती हूँ, लेकिन अपनी बहू के साथ नहीं रह सकती, हां तुने सही का, मेरी बहू तो तेरी बहू से भी दो कदम आगे हैं, सब औरतों की बाते सुनकर मम्ता मन ही मन बड़ बड़ाती है, अरे यह गाउ सुधर गया, लेकिन औरते नहीं सुधरी, अगर थूड़ी देर और इनकी बेवकुफी बरी बाते सुनूँगी, तो मैं सच में पागल हो जाओंगी, फिर सोशिला उन औरतों को घर से दफा कर देती है, और राहत की सांस लेती है, अरे बहू, जरा बाम लाके मेरे सर पर तो लगा दे, उन औरतों की फाल तो उबाते सुनकर मेरा सर चकरा गया है, इस गाउं की औरतों का तो भगवान ही मालिक है, तो अगले दिन सुशिला की सांस उससे कहती है, अरे बहू, तू यहां क्या आराम फर्मान आई है, आखिर ये तेरा सुसुराल है, चल चल घर के कामों में हाथ बटा, शहर में कुछ काम धाम तो करती नहीं है, जरा अपने आपको तो देख, कितने मोटी हो गई है, सारा दिन घर का काम करने की बाद, शाम को सुशिला, हाए मेरे कमर, हाए मेरे पैरों ने तो जवाब दे दिया, आज तो मुझसे मक्खी भी न मारी जाएगी, अरे बहू, जरा आकर मेरे हाथ पैर तो दबा दे, जी माजी अभी आती हूँ, तभी सुशिला की सास, जानकी को रुकती हुए कहती है, अरे रुक जा, बहू, एक दिन काम करके, इसको इसकी नान नियाद आ गई, हम लोग तो रोज इतना काम करते हैं, कोई जरूरत नहीं इसके हाथ पैर दबाने की, सुशिला अपनी सास की बाते सुनकर हैरान रह जाती है, इस तरह धीरे धीरे गाम आने के बाद, सुशिला की परेशानी शुरू हो जाती है, सुशिला जैसे ही टीवी आन करती है, तभी बिजली कर जाती है, अरे सत्यानाश, इस बिजली को भी अभी जाना था, इतने दिनों से मैं टीवी सीरियल देख नहीं पाई, हमारा देश इतनी तरक्की कर रहा है, पर पता नहीं ये गाल कर सुद्रेगा, अरे अब तो दो दिनों के लिए बिजली को भूल जा, ये तो यहां रोज की बात है, अब इस अंधेरे में रहने की आदत डाल ले हाँ, ये बगवान अब क्या होगा, उपर से इन मच्छरों ने जीना हराम कर रखा है, दूसरे तरफ घर के काम कर करके, और बिना किसी सुविधा के सुशिला तंगा जाती है, और उसे शहरी जीवन याद आने लगता है, क्यों मा मज़ा आ रहा है न, अरे आपने ऐसी सूरत क्यों बना रखी है, मुस्कराईये, अब हम गाउं में हैं, मोहन के साथ जानकी भी अपनी सास की खिंचाई करती है, हाँ हाँ माजी, आपी तो यहां की बड़ी तारीफ कर रही थी, फिर अभी तो कुछी दिन बीते हैं, वैसे भी अब तो आप यहीं रहने वाली हैं न, अर नहीं नहीं बहु, मैं एक दिन और यहां रुगी, तो मर जाओंगी, मुझे शहर ले चलो, क्या दिन थी, कितनी सुखी थी मैं वहाँ, ठीक है मा, हम कली बापश शहर चले जाएंगे, इस तरह सुशिला शहर आ जाती है, और फिर कभी दोबारा गाउं जाने की जित्म नहीं करती,